है ना कि इसका एक्सीलरेटर जो है ना पूरा काम नहीं करता है, गाड़ी है ना वो मतलब मिसफायर होता है। और चेक करेंगे तो यहाँ पे चेक इंजन लाइट कुछ भी नहीं शो कर रहा है, देख रहे कुछ भी शो नहीं कर रहा है। और यहाँ पे एक्सीलरेटर मैं इसको पूरा दबाऊंगा ना तो देख सकते हैं एक्सीलरेटर पूरा दबा के रखा हूँ, ठीक है। और देख सकते हैं इसका एक्सीलरेटर जो है वो पूरा काम नहीं कर रहा है। अब साउंड भी सुन सकते हैं कैसा साउंड आ रहा है, देख सकते हैं। और क्योंकि गाड़ी जैसे रिवर्स पे करेंगे ना तो गाड़ी इसकी है ना बहुत मिसफायर होने लगती है, देख सकते हैं। गाड़ी मतलब पूरा है ना वाइब्रेट हो रहा है, पूरा हिल रहा है। तो इसका ज़्यादा करके दो प्रॉब्लम होएगा, या तो इसका कोई शॉर्ट होएगा या तो इसका जो मैप सेंसर होता है वो ख़राब होगा। तो मैं आपको अभी बताता हूँ चेक करके इसका प्रॉब्लम कहाँ पे है। इसका प्रॉब्लम इसका कोयल का है, इसका 2 नंबर कोयल जो है ना वो डुप्लीकेट लगा हुआ है, इसकी वजह से इसका ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो मैं अपने पास से दूसरा कोयल इसको लगा रहा हूँ, ठीक है। इसका कोयल लगा के फिर आपको मैं चेक कराता हूँ स्टार्ट करके। अभी मैंने गाड़ी स्टार्ट कर लिया, अभी इसका देख सकते हैं रेस पूरा काम कर रहा है। इसका कोयल शॉर्ट होने की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था। थैंक यू।